ना तो स्वाभाविक रूप से अच्छा है और ना ही बुरा। यह एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग लाभकारी और हानिकारक दोनों उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है। यह बात निर्भर करता है कि इसे कैसे उपयोग किया जाता है। या सावधानी और जिम्मेदारी के साथ अपनाना महत्वपूर्ण या सुनिश्चित करते हुए कि इसे नैतिक और पारदर्शी तरीके से विकसित और उपयोग किया जाए। क्या यह खतरा हो सकता है? या जाने इस सभी प्रोग्रामों को बनाया जा सकता है जो प्रशिक्षण डेटा या व्यवस्थित एल्गोरिदम से उत्पन्न होते हैं। डेटा अभी भी विकसित हो रही है, लेकिन या सिस्टम का मौजूद है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डिजिटल उपकरणों और फास्ट इंटरनेट के माध्यम से हमारे जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई है। सरकारें से लेकर व्यवसाय तक सभी क्षेत्रों के लोग समस्याओं को हल करने और प्रक्रियाओं को बेहतर बनाने के लिए एआई का बेहतर उपयोग तेजी से कर रहे हैं। एआई भविष्य में लोगों के जीवन को बहुत आसान कर देगा, लेकिन इससे कुछ नकारात्मक प्रभाव जिन पर ध्यान देना आवश्यक है। एआई का उपयोग एक सीमित मात्रा में किया जाना चाहिए और इस पर संपूर्ण निर्भरता भी नहीं होना चाहिए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडस्ट्री को बदल रहा है। एआई पारंपरिक भूमिकाओं को खत्म कर लोगों के सीखने प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स पैदा होते हैं। रोजमर्रा की जिंदगी में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक अभिन्न बन चुका है। इन सभी कारणों से छात्रों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में जानकारी होना आवश्यक है। ब्लॉग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में जानकारी